राजा बता मेरे गुरु की धनुष की यह दशा किसने की? सच बदलाए बूढ़े जनक ये है धनुआ किसने तोड़ा, ये है धनुआ किसने तोड़ा, इस बड़े स्वयंवर में सीता से किसने नाता जोड़ा, इस बड़े में सीता से किसने नाता जोड़ा है। अपनी पुत्री सीता का स्वयंवर रचाया है, इसलिए देश देशांतर के राजा पधारे हैं। सेवक वही हो सकता है, सेवक वही हो सकता है, जो सेवक ही कर सकता है, जो सेवक ही कर सकता है। शिव धनुष तोड़ने वाला भी कोई शिव का ही प्यारा होगा। राम सेवक का कार्य
जिसने भी मेरे शिव का धनुष तोड़ा है वह सहस्त्रबाहु राक्षस के समान मेरा शत्रु है। उसको मेरे समक्ष लाओ। वही तो मैं सब राजाओं को मार डालूंगा। निर्भपालक काल बस बोलत नहीं संभाल धनुराही छत्र धनुष जीते सबल संसार।
छोटा बड़ा है छोटा भारत है छोटा बड़ा है छोटा छोटा है ये नादान भारत है छोटा बड़ा है छोटा छोटा है ये नादान ऋषिराज यदि अपना इज्जत का ख्याल करते हो तो आपकी इज्जत जंगलों में है, ना कि बस्ती में। किसी और को तेरी लौकी का लक्ष्मण तेरी लौकी का लक्ष्मण तो असर
देखी जाता लाख बातें बना तेरे को तबे तेरे दिल पे असर ले जाए लाख देखी जाता लाख बातें बना तेरे को तबे तेरे असर ले जाए क्यों बच्चों से नाहक लड़ाई करे। ये नादान है दिल में समाई करे। यह बच्चा नहीं यह बेल है। समझता था इसलिए मुझे खेल है। तो लक्ष्मण भी कोई तमाशा नहीं जो डालेगा मुंह में बताता नहीं। वह मेरे कहने से नर्म हो गया। हे नाहक उसे भरम हो गया। तुम इसे मेरी दृष्टि से दूर कर दो। महाराज आप अपनी आंखें बंद कीजिए मैं कुदरत ही दूर हो जाऊंगा। दिखला कर बार बार दिखला कर बार बार क्या मुझे डराने आए हो यहाँ ताज आपका मान है जो इसको साथ में लाए यहाँ ताज आपका मान है जो इसको साथ में लाए। मुनिनाथ शरण में आए हुए शत्रु पर वार करना क्षत्रिय वंश का धर्म नहीं। मैं आपको एक शर्त पर छोड़ता हूं कि आप कभी भी अपने हाथ में शस्त्र ना उठाएं। महाराज मुझे शर्त मंजूर है। भगवान आप मुझे जाने की आज्ञा दीजिए। जाइए मुनिनाथ।
हे राम, आपकी कृपा से यह मुसीबत भी टली तथा आपने मेरी प्रतिज्ञा भी पूरी की। हाँ राजन, आपका प्रण पूर्ण हो गया है। अब आप विवाह की तैयारी कीजिए और यह शुभ मुहूर्त निकल रहा है। कर दिया गुनी विजय स्कूटरी सर्वे गौरवगिना सर्वे संतुलिरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग्भवेत्। ओम हरि ओम महाभागी वाला हो जाए। यहीं से बोल खा लो नहीं पूजा हो रही है माँ सीता और प्रभु राम की शादी की धूमधाम यहाँ पर गाने का प्रयत्न करें। अरे इसको डारा मैं कोई दान रहता है माँ सीता के चरणों में दान देना चाहता है तो यहाँ खाली रखी है, आप आ सकते हैं और खाली रखी है आप जो दान देना चाहोगे आप मानव भी चाहिए। बोल दो मेरे नाम से कोई मत रिंगे टाइगर पुरस्कार बिला पनि थाहा आज त म भिडियोमा आइज हैन भिडियोमा भी आइज
यांची लिहाय छोटी गाली एक पहला अभी है ये हो ये भी तो नहीं होगा क्यों मजा कोई बात नहीं नहीं बात चलो कोई बात नहीं वे अलग अलग बोल कर यार दी दादा यार दवा जाए भेट जाएगा हंसी हो बनने वे बोल रही है यार चढ़ जा वे चले तो लाइट वाला बनेगा वीडियो कैमरा वाला बनेगा कुछ और काम है उसका
लो कधी डोळं पाडणे नाच सर हेलो सूरज की लड़ाई में आज का तो ओ अंकल हेलो ओ अंकल बैठ जा यार काटू बस्ता बैठ जा पापा जी है उसके पापा जी हरिओम तो नारायण जी कन्या जी बोलने नारायण जी हुआ क्या बोला बाएं अंगूर कब आनो बच्चियां पहले कुछ था वे आगे बोलो मंजूर तब तक बात ना कोई बात पढ़ना अरे कुछ बिगड़ी हो जब तक वो मेरे वचन अगर माने ना हुए तो पहले वचन का अर्थ कि देख नारायण जी दुखमा मेरे तिकडे पण वालडा मालिश तरी पडाली
जा फेवरेट के खान पड़ो कोई चलना ले बस हाँ मोटरसाइकिल पर जाए आपकी गाड़ी जब प्राइमरी तरह हमारे फोटो तो पहले बचन की ठोक ठोक वहाँ जब साफ दे मेरू तो पहले बचन क्यों मेरे पहले बचन जय हो दूसरे बचन सीताजी बोले नारायण जी लाभ हानि घाटो मुनाफो आप किसी काम करो तो तो योग के मां बराबर ही सरल एना की बहुत भी ना किस कमाई होना हम और तो एक लेखा हम दोनों नहीं एना तो ये जन के साथ एको के घाट पड़ा लो तब लड़की तेरे तक से लो काम खराब है पहले को लिखता है कि नगर में करें भाई घाट को ना भूल जाओ अगर ये वचन बोलते हैं मान्य तो दूसरे वचन साथ है हैं साथ है मानते हो तीसरे वचन सीताजी वाली अच्छा सुनिए अरे वो यात्रा बनवा लो लड़ी दौड़ थोड़ी यात्रा मतलब तीर्थ वर्ष यात्रा तो ये भले नहीं है कहते लोग बहुत निर्देश करते हो कोई घर जा लो कुछ चाउमीन ले आ लो मोमो ले आ लो बैग रखे फोन अरे तो जान की सकती है ए मेरे हैं ये खुले हैं चल पड़ हैं ये खुले ये खुले में कमानी दिन रात एक करनी हैं ये खुले तीर्थ वर्ष तो माने ना ये तो खास दुनिया में कि तीर्थ वर्ष तो ये जान की ना पति पत्नी द्वे है ना तो अगर वो तो यात्रा करना हो बद्री केदार हरिद्वार गंगोत्री यमुनोत्री ऐसा एक नाम का ना तो फिर ये कभी तो भैया हम अगर बल्कि से वचन मान्य तो ये भी करते अच्छा मानना पड़ेगा भाई हाँ अब तो वचन बोल रहा हूँ अच्छा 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 कौन सी मामला है हैं मुझे आओ ना मैं तेरा फटवा नहीं खाऊंगा हूँ कहाँ से ना आए बोल दो पहले वो बहुत किसको बताऊँ पहले फटका हो तो सच्ची बात भाई देख खाना खाना ये ना कि पकाए तो उल्टी अथवा के हमारे पास आवड़ता है खाएगा वो कहते हैं ऐसे नहीं चलेगा बाबू जब तक मन आए तब तक कोई टेबल पे है ना तो यार वो क्या कहते हैं छक्के खाए वो किसी यार तो कोई खड़ा है कोई हैं ना तो देख रहा खान पर नियम यो वर्तमान भोजन को ठुकर इसे पूरे परिवार एक साथ मिलके ना के वहां कुछ आनंद लगे यार अगर किसी वचन इसको वचन अगर मान ले तो ये सब है मेरे हैं अब पांचवा वचन हैं पांचवा वचन का बड़ा कठिन भगवान कसम मेरे ऊपर में वहां बात डर नहीं बहुत लोग 70 किलो से कम ना हाँ
कोई ध्यान करे काम करना चालू है जब तक ये बजाय ना दो मुझे क्या साड़ी पलाजो पिंक पलाजो तो वो तेरे वाला तो मैं क्या द्वारा पैसा घूमे करे जाड़ी का मजदूरी करे दार आठ पैसा जो वो करना ठीक नहीं है तेरे वाला जो तुम्हारा पसंद करो बजा ना चल जा तो मेरे मोबाइल पे गूगल पे चलाऊं मैं पैसा मैं ये वाला हाँ कोई नहीं मुझे फोटो व्हाट्सएप भेजा और पसंद आ गई तब लोग हाँ ओके तो ये बटन आप सहमान है मेरे पास नहीं जुड़ गई हाँ अब तो दुनिया की बेट माफी हूँ कैसा बटन सब बटन ना नारायण जी का आखिरी बटन कि अगर गौड़ी बहन की रखल ये गाल तो जन पर काट ये नाक में फले काट मुंह में तो जन पर काट क्या तो जन पड़ा मत हमको जन पड़ा मत में अरे साथी आप लोग परे आओ लोग बड़ो हम लोग जान लो जन चाल तुम जो तेरे मोइतिया दगड़ी नहीं आनी गले नहीं आनी बहना मेरे गांव में बड़ी बुरी तो ये दूसरी बात ये मुंबई तक होना मुझे लेना ना हाँ कलीम कि हम साथ साथ लोग जाता काम अगर ये बच्चे माने वाला तो ये क्या होता है जय हो kita akan kita इन पार्टी की बारी और ते बारी ये बटन तो बहुत आप लोग हाँ मांडी होया हाँ ये का अब ये बटन ना बहुत खतरनाक है लगा कि खेल का हाली और ये बटन जो हाँ अब रही है देख का कंट्रोल ना जो मैं कौन बोलते बटे आओ ना काम करके ना हो ओ ना हो ये गाड़ी मजदूर करके ना हो तो सबसे पहले तय पानी पिलाना ठीक है कली कि बड़ी जब आदमी आ पता ना हम मूड मार को थकी के ना परेशान लड़ाई झगड़ा कई बट मत कोई छोटा हो फिर बस इसकी करता पापा की पको हम पट्टा कट हैं ये तो क्या नहीं ना कोई ये रोटा खाए कोई है ना जब कोना बाटे वालों वो क्या तो पहले सबसे पहले जो बयान नीचे के रखो पहले पानी पिलाओ चाय पिलाओ एक बार आराम से भोजन करके ना तब कुछ के रखो काम पर इन लोगों का काम करेगा ठीक है और तो पतिव्रता धर्म को पालन करो ठीक है अगर ये बटन मंजूर है तो ये बटन ठीक है अगर ये बटन माने तो जय हो बहुत बढ़िया सात बटन लगी पूरा होगी अब नारायण जी आप दाईं ओर बैठो
सीताराम करो इकरार पंजों में। यहाँ बजा बजा रोहित टाइम का नहीं
वीडियो ले लेंगे अब देखो जी थोड़ा नारायण जी के पास पंडित जी क्यों है जी जी हैं बहुत सारे होने हैं कब क्यों पड़े राजन सीता अभी बिल्कुल नादान है। यदि यह आपके विरुद्ध कोई काम कर बैठे तो इसको क्षमा कर देना। राजन, आप सीता के संबंध में बिल्कुल चिंता मत करना, चिंता ना करें। राजन, सीता पहले दफा राम बाद में। जब हमें अब आगे जाने की आज्ञा दीजिए। जाओ राजन, आपका परिवार हमेशा सुखी रहे।